आप चाहे इसे काढ़ा बोले या फिर इम्यूनिटी बूस्टर ड्रिंक, सभी ने इसे कभी ना कभी पिया ही होगा। हमारे घर में बचपन से ये बनता है, हमारे नानी दादी हमें पिलाते हैं जब भी हमें थोड़ा सा सर्दी जुकाम वगैरह हो जाता है, तब हम इसको पीते हैं। क्या आपको पता है कि इसके और भी बहुत सारे हेल्थ बेनिफिट्स होते हैं। हाय एवरीवन, कुकू तप्पू में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं काढ़ा की रेसिपी लेकर आई हूँ और साथ में मैं बताने वाली हूँ इसके और क्या क्या फ़ायदे हैं और क्या क्या हेल्थ बेनिफिट्स हैं इसके। ये ड्रिंक हमें सर्दी जुकाम से तो बचाएगा ही, साथ में हमारे इम्यूनिटी सिस्टम को बूस्ट करेगा, जो कि अभी के टाइम में हमें बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। और साथ में ये काफ़ी टेस्टी भी है, बच्चे भी पी लेते हैं खुशी से। अगर आपको आज की वीडियो थोड़ा सा भी यूज़फुल लगे, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले, साथ में बेल आइकन जरूर प्रेस करें, साथ में ऑल ऑप्शन पर भी क्लिक कर दें ताकि मेरी अगली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री है। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले 4 लौंग ले लेंगे। इसके लिए लौंग में काफ़ी सारा एंटीऑक्सीडेंट पाया जाता है, कैंसर फाइटिंग प्रॉपर्टीज़ पाए जाते हैं इसमें। ये लीवर के लिए अच्छा होता है, बोन के लिए अच्छा होता है, और जिनको अल्सर की प्रॉब्लम है उनके लिए भी काफ़ी अच्छा होता है, और जो डायबिटिक होते हैं उनके लिए भी बहुत फ़ायदेमंद होता है। अब मैं ले रही हूँ 10 से 12 तुलसी के पत्ते। इसमें काफ़ी मात्रा में विटामिन सी और जिंक होता है, साथ में इसमें एंटीबैक्टीरियल, एंटीवायरल और एंटी फंगल प्रॉपर्टीज़ पाए जाते हैं। एक तरह से ये एक नेचुरल इम्यूनिटी बूस्टर होता है। अब मैं ले रही हूँ 10 से 12 काली मिर्च। इसमें काफ़ी मात्रा में एंटीऑक्सीडेंट होते हैं और साथ में एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टीज़ होते हैं इसमें। साथ में ये ब्रेन के लिए काफ़ी अच्छा होता है, शुगर लेवल को कंट्रोल करता है, कोलेस्ट्रॉल को कंट्रोल करता है, और साथ में इसमें कैंसर फाइटिंग प्रॉपर्टीज़ भी पाए जाते हैं। अब मैं ले रही हूँ 3 हरी इलायची। आप चाहे तो एक मोटी इलायची यहाँ पे ले सकते हैं। इसमें काफ़ी मात्रा में एंटीऑक्सीडेंट, एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टीज़ पाए जाते हैं। साथ में ये बीपी के लिए अच्छा होता है और डाइजेशन को भी इम्प्रूव करने में हेल्प करता है। अब मैं ले रही हूँ 1 इंच दालचीनी का टुकड़ा। इसमें एंटीऑक्सीडेंट, एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टीज़ पाए जाते हैं, साथ में एंटीवायरल, एंटीबैक्टीरियल और एंटी फंगल प्रॉपर्टीज़ भी पाए जाते हैं। जिनका बीपी हाई रहता है या फिर शुगर लेवल हाई रहता है उनके लिए काफ़ी फ़ायदेमंद होता है ये। अब मैं ले रही हूँ 1/2 इंच से थोड़ा ज़्यादा है हल्दी का टुकड़ा। ये कच्चा हल्दी है, आप चाहे तो यहाँ पे हल्दी का पाउडर ले सकते हैं 1/2 टीस्पून। इसमें काफ़ी मात्रा में एंटीऑक्सीडेंट, एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टीज़ होते हैं, साथ में ये हार्ट के लिए और ब्रेन के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद होता है। अब मैं ले रही हूँ 1 इंच अदरक का टुकड़ा। इसमें काफ़ी मात्रा में न्यूट्रिएंट्स होते हैं, इंडाइजेशन को दूर करता है, बैड कोलेस्ट्रॉल लेवल को कम करता है, ब्रेन के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद होता है। साथ में इसमें एंटी डायबिटिक प्रॉपर्टीज़ पाए जाते हैं। साथ में ये हार्मफुल बैक्टीरिया और वायरस से लड़ने में हमें हेल्प करता है, जिससे हमें काफ़ी कम इन्फेक्शन होते हैं। अब मैं ले रही हूँ 2 तेज़पत्ता। इसे इस तरह से बीच में से तोड़ के डाल रही हूँ। इसमें काफ़ी मात्रा में विटामिन ए, विटामिन सी, आयरन, पोटेशियम, कैल्शियम और मैग्नीशियम होता है। साथ में ये डाइजेशन को इम्प्रूव करता है और माइग्रेन में काफ़ी फ़ायदेमंद होता है। अब हम सारी चीज़ों को एक साथ में डाल देंगे। बस तुलसी के पत्ते और तेज़पत्ते हम इसमें नहीं डालेंगे, पानी में डाल देंगे। इस तरह से हल्का सा कूटने से क्या होगा कि इसका जो फ्लेवर है जल्दी से पानी में उबलने के बाद आ जाएगा। ऐसे साबुत डालेंगे तो इसमें से सारा फ्लेवर निकल के नहीं आएगा। अब हम एक बर्तन में 4 कप पानी ले लेंगे और इसमें जो कूटा हुआ मसाला है उसको डाल देंगे। साथ में तेज़पत्ता और तुलसी के पत्ते डाल देंगे। इसे हम हाई फ्लेम में पहले उबाल लेंगे। जैसे ही एक उबाल आ जाएगा इसके बाद हम फ्लेम को मीडियम पे रखेंगे और 5 से 6 मिनट तक अच्छे से उबालेंगे, ताकि ये जो पानी है कम होके आधा हो जाए। जब भी आपको सर्दी जुकाम वगैरह होता है तब आप इसको ले सकते हैं, गरम गरम ले सकते हैं। दिन में 3 से 4 बार भी ले सकते हैं, कोई नुकसान नहीं होता है इसका। और चाय जैसे पीते हैं उसी तरह से आपको पीना है। बस थोड़ा सा गुड़ या फिर हनी इसमें डाल के पी लीजिए, ताकि ये अच्छा लगे टेस्ट में, क्योंकि इसमें काफ़ी चीज़ें हम इसे डालते हैं जो थोड़ा सा तीखा होता है, मुँह जलता है। थोड़ा सा कुछ मीठा चीज़ डालेंगे तो आपको अच्छा लगेगा। अभी के टाइम में अगर आपको सर्दी जुकाम नहीं भी है, आप दिन में 1 से 2 बार ले सकते हैं इसको। काफ़ी फ़ायदेमंद होता है ये, हमारे इम्यून सिस्टम को बूस्ट करता है, हमें इन्फेक्शन से बचाता है और अंदर से स्ट्रॉन्ग भी बनाता है। दिन में आप इसको 2 बार ले लीजिए। साथ में थोड़ा सा हेल्दी खाना, थोड़ा सा एक्सरसाइज, ये आपको ज़्यादा हेल्दी बनाएगा। ये देखिए हमारा काढ़ा उबल के आधा हो चुका है। अब हम इसको छान लेंगे। यहाँ मैं डाल रहा हूँ 1 टीस्पून हनी। यहाँ मैं ऑर्गेनिक हनी डाल रहा हूँ, आपके पास जो भी है वो डाल सकते हैं आप। ऑर्गेनिक हनी थोड़ा अच्छा होता है ज़्यादा, और यहाँ पे थोड़ा कम डालें अगर आपको शुगर की प्रॉब्लम है, क्योंकि इसमें हम शुगर नहीं ऐड कर रहे हैं, लेकिन नेचुरल शुगर तो इसमें थोड़ा सा होता ही है। हनी में काफ़ी मात्रा में एंटीऑक्सीडेंट होते हैं, एंटीबैक्टीरियल, एंटी फंगल प्रॉपर्टीज इसमें पाए जाते हैं। साथ में ये डाइजेशन को भी इम्प्रूव करता है, साथ में जो गले में इन्फेक्शन वगैरह होता है उसे भी ठीक करता है।
आप इसमें थोड़ा सा गुड़ यानी जैगरी डाल सकते हैं, ये काफ़ी फ़ायदेमंद होता है डाइजेशन के लिए और ये हमारी इम्यूनिटी को बूस्ट भी करता है। साथ में एनीमिया की प्रॉब्लम होता है तो ये काफ़ी फ़ायदेमंद होता है। बचा हुआ जो मसाला होता है उसमें थोड़ा सा दूध चीनी डाल के आप इसकी चाय बना सकते हैं। काफ़ी टेस्टी होता है और हेल्दी भी तो होता है। ज़रूर ट्राई करें इस रेसिपी को एक बार, काफ़ी टेस्टी और हेल्दी तो है ही। साथ में बारिश का मौसम भी शुरू हो चुका है, अभी के टाइम में ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है और साथ में अभी के जो सिचुएशन है इसके हिसाब से हमें इसकी बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। आज की वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखें। आज की वीडियो अगर आपको थोड़ा सा भी यूज़फुल लगे वीडियो को लाइक और शेयर करें, साथ में चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें। मिलते हैं और एक इसी तरह की नई रेसिपी के साथ। तब तक खुश रहिए, हेल्दी रहिए और सेफ रहिए। अगर आपने यहाँ तक वीडियो देख लिया है, स्क्रीन पर आपको 3 वीडियो का लिंक दिख रहा होगा, आप उस पर क्लिक करके कोई भी वीडियो चेक कर सकते हैं, आपको बहुत अच्छा लगेगा।